बच्चे आपस में खिलौने के लिए लड़ रहे थे। मैंने सोचा चलो उनको खिलौने दिला देता हूँ। मैंने उनको नए नए खिलौने दिलाए और उन्होंने तो सारे ही खिलौने खरीद लिए। दुकानदार उनको बैठ के देख रहा था, मुझे नहीं पता उसको पैसे कौन देगा, लेकिन चलो देखते हैं आज उन्होंने क्या क्या खरीदा है। तो वीडियो को एंड तक देखें। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अरे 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 क्या हुआ बच्चों? अरे रुको रुको। ओहो अरे रुको रुको, चुप हो जाओ चुप हो जाओ। अरे ये तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई तुम्हारे साथ। ये तुम्हारी मम्मी ने तुम्हें दिलाया था और अब तुम्हें अलग अलग खिलौना चाहिए। अरे यार चलो इस प्रॉब्लम को आज हम सॉर्ट आउट करते हैं, ठीक है? मैं अगर तुम्हें नए खिलौने दिला दूं तो कैसा रहेगा? अरे वाह, चलो मैं तुम्हें नया खिलौना दिलाऊंगा। अब तुम लड़ो मत, ठीक है? तो बच्चों तुम्हें पता है कहाँ पे खिलौने की दुकान? अरे वाह, देखो यहाँ पर तो खिलौनों की दुकान है। कितने सारे खिलौने रखे हुए हैं यहाँ पर। और देखो यहाँ पर तो खिलौनों वाला भी बैठा हुआ है। अरे वाह, ये देखो ये तो कह रहा है खिलौने ले लो। वाह, इससे अच्छी बात क्या है? तो आज चलो इन बच्चों को यहाँ से खिलौने दिलवाता हूँ। अरे वाह, ये देखो देखो कैसे भागते हुए जा रहे हैं। अरे वाह, देखो कितने खुश हो गए। खिलौनों का नाम लिया नहीं है कि देखो ये बॉक्स लेके आ गए। इनसे पूछते हैं इन बॉक्स का करेंगे क्या ये। अरे बच्चों तुम इन बॉक्स का क्या करोगे? इसमें खिलौने रखोगे? अरे ये देखो बच्चे कितने खुश हैं, कितने खुश हैं। वाह भाई वाह, इस पूरे बॉक्स में खिलौने भरेंगे, यहाँ से लेंगे। वाह, चलो बच्चे अपने फेवरेट टॉय उठा लो जल्दी फटाफट। अरे वाह, ये देखो कितनी तेजी में भाग रहा। देखो टॉय का नाम लिया नहीं है कि बच्चे खुश हो जाते हैं। अरे देखो अब दोबारा से पीछे गया ये लेने के लिए खिलौने। वाह, ये देखो एक और कार उठा ली इसने। वाह भाई वाह। तो बच्चों अगर तुम्हें भी नए नए टॉय पसंद है तो इस वीडियो को लाइक करें। अरे वाह, आपने एक और सुपर हीरो उठा लिया। वाह भाई वाह, आ जाओ भाई आ जाओ, बैठ जाओ अपनी जगह पर। चलो अब मेरे को बताओ एक एक करके क्या क्या लेके आए हो तुम? ये देखो यहाँ पर तो एक सुपर बाइक लेके आया है ये लड़का। और बताओ और क्या लेके आए हो? ये देखो यहाँ पर तो ब्लू कलर की कितनी प्यारी सी जीप है। ये जीप पसंद है तुम्हें? और दिखाओ और क्या लेके आए हो? ये देखो कितनी बड़ी कार लेके आया है ये लड़का। चला के दिखा दो इसे। अरे वाह, ये देखो कितनी प्यारी है कार, कैसे चलती जा रही है। अरे वाह, वेरी गुड। और बताओ और कौन ले आओ? ये देखो यहाँ पर तो एक आयरन मैन भी है। वाह, तो ये तुम्हारे फेवरेट टॉय है? तुम्हें पसंद आए? अब लड़ाई तो नहीं करोगे? वेरी गुड, चलो अपने टॉय अपने बॉक्स में रख लो। वाह भाई वाह, चलो भाई खड़े हो जाओ तुम। चलो अपने फेवरेट टॉय ले लो फटाफट। अरे देखो बोलने से पहले ही भाग गया है तो। अरे वाह, ये देखो कितनी जल्दी जल्दी टॉय ले रहा है। वाह भाई वाह। बच्चों तुम्हें भी खिलौने पसंद हैं तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को पूरा देखना, बहुत मजा आएगा तुम्हें। ये देखो ये तो टॉय पे टॉय उठाया जा रहा है। वाह भाई वाह, चलो आ जाओ जल्दी बैठो यहाँ पर और बताओ क्या क्या लेके आए हो तुम? ये देखो यहाँ पर तो एक ये डक लेके आया और डक के साथ डक के बच्चे भी हैं। वाह भाई वाह, वेरी गुड। और बताओ जल्दी जल्दी क्या लेके आए हो? वाह भाई वाह, यहाँ पर तो एक जीप भी है। और बताओ और क्या लेके आए हो? वाह भाई वाह, देखो ये तो यहाँ पर एक जिराफ भी लेके आया है। और दिखाओ और क्या लेके आए हो? ये देखो यहाँ पर तो एक हेलीकॉप्टर भी है। और बताओ और क्या लेके आए हो? ये देखो यहाँ पर तो एक आर्मी टैंक भी है। वाह, इसे चला के दिखाओ जरा। वाह, देखो कितनी स्पीड में जा रहा है। वाह भाई वाह, देखो। वाह, वेरी गुड। ये तुम्हें फेवरेट टॉय है तुम्हारे? आप खुश हो तुम? वेरी गुड। चलो बच्चे खड़े हो जाओ तुम। चलो अपने फेवरेट टॉय उठा लो फटाफट। ये देखो कितनी तेजी में भाग रहा है बच्चा। वाह भाई वाह, देखो कार भी उठाई रेड कलर की। वेरी गुड। ये देखो वाह भाई वाह। मेरे को बताओ फटाफट क्या क्या लेके आए हो तुम? एक मैं बिट्टू लाया हूँ। ये देखो यहाँ पर तो एक बिट्टू भी लेके आया है ये। वाह, और दिखाओ। और एक मैं ट्रक लाया हूँ। देखो यहाँ तो पसंद है। अरे अरे ये देखो। ये देखो यहाँ पर तो फिर लड़ाई होने लगी। इस बच्चे ने इसका गुड्डा छीन लिया। चलो इसको समझाते हैं। अरे रुको रुको, मुझे बताओ क्या हुआ क्या हुआ? पसंद है, मैं ले आऊंगा मैं। नहीं नहीं, देखो ये गुड्डा ये बच्चा लेके आया तो तुम नहीं ले सकते, ठीक है? इसको गुड्डे को वापस दो। देखो बच्चों, अगर जो तुम्हारा टॉय है अगर तुम किसी को देते हो तो ठीक है, किसी से छीनना नहीं चाहिए, ठीक है? ये गंदी बात है। चलो अब तुम दिखाओ और क्या लेके आए हो? और एक मैं ट्रक लाया
ये देखो यहाँ पर तो एक डंपर भी है, वाह वेरी गुड। और बताओ और क्या लेके आए हो? एक मैं कार लाया हूँ। ये देखो यहाँ पर तो एक रेड कलर की कार भी है, वाह। चला के दिखाओ इसे। अरे वाह देखो कैसे जा रही है, वाह भाई वाह। तो तुम्हें ये खिलौने पसंद आए? हाँ। अब रोगे तो नहीं? नहीं। और तुम दोनों लड़ाई तो नहीं करोगे? नहीं। चलो खड़े हो जाओ जल्दी से फटाफट। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलो बाय बाय।